गुड इवनिंग। ये सर हमारे पास में आए थे और नेक पेन और शोल्डर पेन की शिकायत लेकर के, दोनों कंधों में इनको दर्द था और हमने अभी ट्रीटमेंट किया इनका। आज सर का लास्ट डे है और सर जा रहे हैं, तो एक इनका फीडबैक वीडियो हम चाह रहे थे। आप अभी हमारे सेंटर पे आए सर ट्रीटमेंट के लिए, हमने आपका ट्रीटमेंट किया, कैसा आपको लगा वो हम जाना। बहुत अच्छा लगा, थैंक यू, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जी जी और बड़ा आराम मिला है जी जी। और बहुत अच्छा ट्रीटमेंट किया गया। सर इस दर बीच कोई मेडिसिन, पेन किलर, स्टेरॉइड कुछ दिया हमने? कोई मेडिसिन नहीं दी गई, बिना मेडिसिन के ही काम किया गया। मेडिसिन के जो भी हम काम करके दे रहे हैं, तो आपको कैसा लगा कि हमने कोई स्टेरॉइड नहीं दिया, इंजेक्शन नहीं दिया, नेचुरल तरीके से काम? सिर्फ हाथों से ही किया गया और अपने मशीन से भी जो भी है वाइब्रेट करके। जो लोग परेशान हो रहे हैं, इधर उधर भटक रहे हैं, कोई मैसेज है उनके लिए? उनको आना चाहिए, फिजियोथेरेपी करानी चाहिए। ये अभी आप लोगों के एक अवेयरनेस के लिए है कि अभी हमारे पास में स्पाइन का बेस्ट मैनेजमेंट है, सर्वाइकल पेन का बेस्ट मैनेजमेंट है, शोल्डर पेन का बेस्ट मैनेजमेंट है, जैसे कि सर को प्रॉब्लम थी काफ़ी ज़्यादा, और अभी 10 दिन की आपने फिजियोथेरेपी कराई। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा। मैं तो चल नहीं पाता था, मतलब हाथ चलते नहीं थे, जी जी जी। ऊपर उठ ही नहीं पा रहे थे, लेकिन हाथ बढ़िया उठ रहे और चालू हो गया। मैं 6 महीना 7 महीना परेशान रहते हैं तो ज़रूर हमारे सेंटर पे आएँ। डिवाइन टच फिजियोथेरेपी सेंटर पे हमारा नंबर इसमें है, आप हमसे कांटेक्ट करें और लाभ पाएँ। थैंक यू सो मच।